ये पाँच बजकर तीस मिनट का वक्त था जब आइस एस्टर के अपार्टमेंट पर आए आइस का मतलब है इमिग्रेशन एंड कस्टम्स इन्फोर्समेंट एजेंट ने एस्टर से झूठ बोला कि वो पुलिस ऑफिसर हैं जो इनके मुकदमे की तहकीक कर रहे हैं जिसमें इसका शोर एलेक्सी अहम गवाह है उन्होंने मासूमियत से पूछा क्या अलेक्सी घर पे हैं एस्टर के दिल ने बोला कि इसे उनके साथ तान करना चाहिए लेकिन उसे याद आया कि उसने रेडियो पर सुना था कि आइस सुबह सवेरे आती है और लोगों से घर का दरवाजा खुलवाने के लिए हरबा इस्तेमाल करती है एस्टर को याद आया कि उसके पास हकूक हैं। आइस ऐसे ही तरकीब को आपके घर पर भी आजमा सकती है हो सकता है कि वो कहें कि वो किसी दोस्त रिश्तेदार या हमसाई को ढूंढ रहे हैं आप इनके चाल में ना आए और दरवाजा मत खोले बल्कि पुरसकून रहे और उनसे इनकी शनाख्त तो और वारंट देखने के लिए कहें या तो दरवाजे के नीचे से अंदर डाल दें या फिर दरवाजे में लगे देखने के सुराख के आगे रख कर दिखाने के लिए कहें जज के दस्तखत शुदा वारंट के बगैर आयुष को आपके घर में दाखिल होने या तलाशी लेने की इजाज़त नहीं है अमूमन आयुष के पास वारंट नहीं होता लेकिन मुमकिन है कि वो झूठ बोले और आपको ऐसे कागज दिखाएं जो देखने में सरकारी लगते हैं आप उनके कागजात को गौर से देखें और हर चीज की तस्वीर खींच लें अगर वो कागज दिखाने से इनकार करें तो उनसे उनकी शनाख्त या रे का मांगे उन नुमाइंदों को कुछ ना दिखाए ना ही कुछ कहे सिवाय ये के मैं आपको अपने घर में दाखिल होने की इजाज़त नहीं देती हूँ और अपने वकील की मौजूदगी के बगैर में आपसे कोई बात नहीं करूँगी बरए मेहरबानी आप चले जाए मुमकिन है की आयिस आपकी बात ना सुने और जबरदस्ती आपके घर में दाखिल हो जाए लेकिन ये सब आपके लिए अदालत में मददगार साबित होगा चाहे नुमाइंदों ने आपकी बात ना भी सुनी हो इस सिलसिले की बाकी वीडियोस आपको आपके हकूक समझाने में मदद करेंगी अगर आइस आपके घर में दाखिल हो जाए या आपको गिरफ्तार करे एस्टोर और एलेक्सी को अपने हकूक का पता था और ऑफिसर चले गए ये बहुत खौफनाक सूरत हाल है लेकिन याद रखें हमारे पास हकूक हैं जब आयुष से आपका वास्ता पड़े तो अपनी याददाश्त के मुताबिक जो भी याद है लिख लें शायद आपकी आइंदा इमिग्रेशन कार्रवाई में मददगार साबित हो इस बात की तसल्ली कर लें कि आप और आपके प्यारे आयुष से इस किस्म के रबते के लिए तैयार हैं और गिरफ्तारी की सूरत में तरकीब मौजूद हो कि क्या करना है और किस से करना है अगर आयस आपके घर आई तो याद रखें आपके पास हकूक हैं दरवाज़ा हरगिज ना खोलें और जज से दस्तखत शुदा वारंट दिखाने का मुतालबा करें इनसे कहें कि आप उन्हें अपने घर में आने की इजाज़त नहीं देते बरए मेहरबानी चले जाए अगर आपका कोई अजीज गिरफ्तार हो जाए तो आप उनके बारे में मालूम हासिल कर सकते हैं लोकेटर डॉट डॉट जी ओ वी